अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इरशाद अहमद डोकर। आज हम आपको डोलेंस 5200 वॉशिंग मशीन और ड्रायर मशीन ओपन करने का तरीका बताएंगे कि ये किस तरह खोली जाती है। ये खोलनी ही इतनी आसान नहीं जितनी नज़र आती है। ये प्लास्टिक की मशीन है, इसमें जो पेज लगे होते हैं जंग आलूदा होते हैं। ये देखें, बड़ी मुश्किल से पेज मैंने खोले हैं। इसलिए पहले खोले हैं कि जब आपको वीडियो बनाई जाए तो आसानी से दिखाए। यहाँ से मैंने खोले हैं और इतनी मुश्किल से खोले हैं कि मैंने इसे काविया गर्म करके लगा के खोले हैं। और ये आपको दिखा रहे हैं डोलेंस 5200 वॉशिंग मशीन और ड्रायर मशीन है। ये हमने अब इसकी जो हमने रूटर चेंज करना है और इसकी ड्रायर की जो है सील चेंज करनी है। ये चेंज करने के लिए हमें ये सारी का वॉशिंग मशीन के बॉडी से इसका जो बीच वाला कवर है सारा निकालना पड़ेगा। देखते हैं अब इसके जो हमारे जो कनेक्शन है टाइमर के, वो हम इसके जो काटेंगे और इससे खोलेंगे। आपने इस तरह काटने हैं कि आधा थोड़ा थोड़ा हिस्सा साथ रहने दें और काट लें, और आपको दोबारा कनेक्शन करने में आसानी रहेगी। तो आप ये कनेक्शन है जो आप कलर हैं थोड़े थोड़े साथ रहने देना और दोबारा इसे कनेक्शन करने में आपको आसानी आ जाएगी। ये देखें, मैंने कनेक्शन जो इसके काट लिए हैं और आपको वीडियो बनाने के लिए मुझे ये पहले काम करना पड़ा। ये मैंने इसके पेज खोले हुए हैं पैनल के। ये अब आपको मैं ओपन करके बताऊंगा कि ये किस तरह खोले जाते हैं। ये पेज इतने जंग आलूदा हैं कि ये हमने ये ड्रेन की निकाली और ये हमने एक ब्रेक की रस्सी निकाली और वायर निकाली। ये बेल्ट है, एक ड्रेन का है, एक होता है जो ब्रेक का होता है और इसमें वायर होती है। ये देखें, आपको हम अब स्पिनर के ऊपर वाले हम पेज ये हैं खोले। ये जंगलों का पेज से ये हमने पहले खोल लिए हैं कि इसमें आपको वीडियो बनाने में हमें आसानी रहे। ये मैंने खोल कर रख लिया। ये अब उसका ऊपर वाला कवर उतारा, ढक्कन उसका ड्रायर का, और ये नीचे रख रहे हैं। ये अब हमने ये एक पैनल के नीचे होता है सप्लाई, पानी की सप्लाई देने के लिए, वाटर स्पिनर को और वॉशिंग मशीन को देने के लिए। ये होता है ऊपर एक कवर सा, वो उतारा। ये देखें, ये अब हमें ड्रायर मशीन का छानना नज़र आ रहा है। ये अब हम छानना खोलेंगे और निकालेंगे। इसे कैसे निकाला जाता है, नीचे इसके एक गोटी के पेच लगे होते हैं, उसमें तकरीबन एक 8 नंबर होता है पेज, और उसके ऊपर जो नट होता है वो 10 नंबर की गोटी का होता है। वो सामने आपको नज़र आ रही होगी जो पुली लगी हुई है। ये बहुत मुश्किल से पेज जंग आलूदा पेज है, बड़ी मुश्किल से खुलने हैं। देखते हैं आसानी से खुल जाए तो इसे हम खोलते हैं और आपको ये छाना बाहर निकाल कर दिखाते हैं। ये देखें, हम इसको पेचों को खोल रहे हैं। मेरा वीडियो बनाने में मुश्किल आ रही है, इसलिए मैं अब इसको खोल कर वीडियो बना कर आपको दिखाऊंगा कि ये मैंने अब पेच मैंने खोल लिए हैं और उसी गोटी से खोले हैं। और मैंने ये अब आपको छाना निकाल के बाहर, अब उसे इसको छानने को हम पकड़ेंगे और बआसानी से ये हमें वहाँ से बाहर आ गया जो पुली लगी हुई थी, जो पेज हमने खोले। और ये हमारे जो सामने एक सील नज़र आ रही है जो हमने इसकी चेंज करनी है। ये जो पेच हैं जो हमने बॉडी से निकालने हैं, वो पेच हमने खोले और हम जो इसका जो कवर है जो बॉडी के अंदर है ये निकालेंगे बाहर। ये देखें, अब हम इस कवर को बाहर निकालेंगे कि ये हमें रूटर और इसका जो सील है आसानी से चेंज हो जाए। वहाँ चेंज तो हो जानी बहुत मुश्किल होनी थी, ये हमें आसानी से इसका रूटर भी हम चेंज कर सकते हैं और इसकी पुली भी चेंज कर सकते हैं। और इसका जो वॉशिंग मशीन की जो नीचे मोटर है वो उसको अभी बेल्ट हम टाइट आसानी से कर सकते हैं।
یہ دیکھیں نیچے جو موٹریں ہیں ہماری بالکل ٹھیک ہیں. یہ ڈرائر کی موٹر نظر آ رہی ہے اور یہ نیچے آپ کو واشنگ مشین کی موٹر نظر آ رہی ہے. یہ ہماری موٹر بالکل ٹھیک ہے. اب یہ دکھائیں گے ہم آپ کو کہ یہ ہمارا جو کور ہم نے جو نیچے سے ڈرم نکالا تھا اندر سے اس کے واشنگ مشین کے، اس کے ہم نے پلی اتاری اور اس کا جو روٹر ہے ہم بڑی آسانی سے کھول سکیں گے. اور یہ دیکھیں کہ ہم نے اس کا روٹر بڑی آسانی سے اسے کھول لیا ہے. اس کے نکالنے سے ہمیں کام کرنے میں آسانی آئی اور روٹر چینج کرنے اور سیل چینج کرنے میں ہمیں کوئی اتنی دقت نہیں ہو رہی، کیونکہ یہ آسانی سے ہی چینج ہو جائے گی. اگر ہم وہاں پہ کوئی کو لگاتے تو روٹر کھولتے تو پھر ذرا تھوڑا سا مشکل پیشانی تھی، کیونکہ جگہ نہیں ہوتی. اس لیے ہم نے اسے باہر نکال لیا. ہم اس کا اب روٹر اور سیل بڑی آسانی سے فٹ کر کے اس ڈرم کو دوبارہ لگائیں گے. یہ دیکھیں میں نے روٹر پکڑا ہے کہ نیچے گرے نہ اور اس کا جو چکر وہ پلاسٹک کا ہوتا ہے یہ ٹوٹ نہ جائے. یہ دیکھیں میں نے یہ باہر نکالا چکر اس کا، اور اس میں ایک پیچ لگا ہوا ہے. اس کو پیچ کو کھول کے دیکھتے ہیں اس میں روٹر میں کیا مسئلہ ہے. ہمارے چینل کو دیکھتے رہیے اور سبسکرائب کریں. سبسکرائب کرنے سے یہ ہوگا کہ جو بھی ہماری نئی ویڈیو آئے گی آپ تک پہنچے گی اور آپ کام سیکھ سکو گے. یہ دیکھیں میں نے پیج کھولا اور اس کا جو روٹر باہر نکالا. اس روٹر کو ہم ڈولنس کا روٹر کہتے ہیں اور اس کو جو ہے 11 دندے والا 11 دندے ہوتے ہیں اس کے جو روٹر کے، وہ روٹر ہے. یہ اس کو 5200 ماڈل ہے، 5200 اس کا ماڈل. یہ سیل ہم نے نکالی، سیل بھی آسانی سے نکل گئی ہے. یہ دیکھیں آپ کو اب ہم نے دکھا دیا ہے. ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے اور ہماری ویڈیو کو لائک کریں. اگر چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ایک دفعہ سبسکرائب کر لیں، دوبارہ کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی. ہماری ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے گی. اللہ تعالیٰ آپ کو سدا آباد رکھے اور خوش رہو. اللہ حافظ.